अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं सारे गामा कारवां की, जिसपे कि लिखा है सारे गामा कारवां 80+ डेडिकेटेड स्टेशंस, 1 year वारंटी एंड द परफेक्ट गिफ्ट फॉर योर loved ones। तो यहाँ से भी इसको पढ़ लेते हैं। सारे गामा कारवां 5000 evergreen songs inside। तो आपको देख सकते हैं इसमें काफी ज्यादा सॉन्ग्स हैं, 5000 सॉन्ग्स, ब्लूटूथ, USB, FM रेडियो और रिचार्जेबल बैटरी। इसको अब हम अनबॉक्स करते हैं, खोलते हैं इसको। मुझे तो इसकी अनबॉक्सिंग काफी इसकी पैकिंग काफी अच्छी लग रही है। ये है हमारा सारे गामा कारवां। ये देखिए, ये हमारा मेन जो चीज निकलती है इसके अंदर। इसके साथ एक एडाप्टर है, और एक वायर है जो कि एडाप्टर के साथ जुड़ जाती है, जिससे कि हम इसको चार्ज कर पाते हैं। तो अब हम ये वायर लगाएंगे, ये ऐसे कनेक्ट हो जाती है। तो आते हैं अपने मेन चीज पर, जो कि है ये सारे गामा कारवां। बॉक्स को साइड रखते हैं। ये देखिए दोस्तों, मुझे तो ये काफी अच्छा लग रहा है। यहाँ से दिया हुआ है और ये मॉड्स हैं इसके, देख सकते हैं, आर्टिस्ट, मूड्स और गीतमाला। गीतमाला ये, हाँ गीतमाला, आर्टिस्ट, मूड्स और गीतमाला। इससे आप, मुझे लगता है कि इससे आप ये चेंज करने के लिए दिया गया है, या फिर उसका वॉल्यूम के लिए हो। नहीं, वॉल्यूम के लिए तो ये दिया हुआ है। ये अपना यहाँ से आप हेडफोन लगा सकते हैं। ये इसका ऑन करने वाला बटन। यहाँ से देखिए ये मोड्स हैं, गीतमाला, सारे गामा, USB, FM और ब्लूटूथ मोड। आप इसको फोन से भी कनेक्ट कर सकते हैं, और लेटेस्ट जो गाने हैं वो गाने भी चला सकते हैं, अगर आपको पुराने गाने सुनने का मूड ना हो। तो हम इसको ऑन करते हैं। इसकी स्टार्टिंग देखिए कुछ ऐसे होती है। देखिए आप, मुझे इसकी आवाज काफी अच्छी लग रही है। यहाँ से आप वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं, ये ऊंचा और ये थोड़ा नीचा। तो ये अभी आर्टिस्ट मोड पे है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है साहिर लुधियानवी का गाना है ये। अभी आप इसको यहाँ से आप इसको आगे कर सकते हैं और पीछे कर सकते हैं। यहाँ दूसरा आर्टिस्ट का नाम आ गया है, थोड़ा और आगे, और आर्टिस्ट, ऐसे आप बहुत सारे आर्टिस्ट हैं इसमें, उनको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप गाने करेंगे, वॉल्यूम। ये है आर्टिस्ट मोड, मूड मोड और गीतमाला। यहाँ से आप दबाएंगे तो ये 50 साल की पूरी गीतमाला आपके लिए पेश कर रहा है। यहाँ मूड जैसे अगर आपका सैड मूड हो, सूफी मूड हो, और आपका थोड़ा गजल मूड हो, ये देखिए यहाँ से ये हिंदुस्तानी क्लासिकल, ये कोई मूड होता है मुझे नहीं पता, थोड़ा आगे बहुत सारे मूड हैं। देखिए जैसे गजल मूड। अब और आगे करेंगे तो फिल्म इंस्ट्रूमेंटल मूड। तो ऐसे इसमें मूड्स हैं। यहाँ से आप इसको दबाएंगे तो USB पोर्ट की कनेक्शन आएगी। यहाँ से आप इसमें FM भी सुन सकते हैं। देखिए ये FM है। तो इसको अब आप ब्लूटूथ मोड पर भी ला सकते हैं। देखिए आप जिस मोड पर लाएंगे उसकी ये ब्लू लाइट जलेगी, और आप देख सकते हैं पीछे इन्होंने ये दिया हुआ है चार्जिंग के लिए, जो कि हमारी वायर यहाँ कनेक्ट होगी, तो चार्जिंग के लिए है, और ये USB पोर्ट है। तो दोस्तों मुझे तो ये काफ़ी अच्छा लगा।
मैंने आपको जो भी अनबॉक्सिंग दिखाई थी इस प्रोडक्ट की, सारेगामा कारवां, जो कि सारेगामा कंपनी का है। अभी मैं इसका प्राइस बताने जा रहा हूँ। इसका अगर आप वाइट कलर लेंगे तो इसका प्राइस आपको पड़ेगा अराउंड 5900, और अगर आपको और कोई कलर चाहिए जैसे ब्लू हो गया और कोई टेक्सचर में चाहिए तो इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, जो कि अराउंड 6300 के अराउंड मिलेगा। तो दोस्तों मेरे हिसाब से इसका प्राइस ठीक है, क्योंकि इसमें USB पोर्ट और चार्जिंग केबल तो होती ही है, और 5000 गाने भी ऑलरेडी इसमें फिट हैं, और अमीन सयानी जी की 50 साल की जो गीतमाला है वो भी इसमें ऑलरेडी फिट है। तो मैं अभी इसको कंपेयर करने जा रहा हूँ एक पोर्ट्रोनिक्स के छोटे पोर्टेबल स्पीकर से। तो मैं आपको स्पीकर दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों ये है वो पोर्ट्रोनिक्स का पोर्टेबल छोटा स्पीकर जिसकी मैं बात कर रहा था। तो इसका प्राइस अराउंड आपको 1200 मिलेगा, बट कलर से प्राइस डिफरेंशिएट कर सकता है, मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता। इसमें भी FM है, इसमें भी ऑक्स है, इसमें भी USB पोर्ट है, और इसमें चार्जिंग तो होती ही है। इसमें भी ये सब फीचर्स हैं, पर इसका प्राइस इससे कम है, क्योंकि वो मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि इसमें ऑलरेडी 5000 गाने भरे हुए हैं। इसमें ऐसा कुछ फीचर नहीं है, पर हाँ आप YouTube में वो सब भर के पेन ड्राइव में वो सब भर के आप इसमें चला सकते हैं। तो मेरे हिसाब से दोनों ही प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। इसमें आपको ऑलरेडी मिलेगा तो जो थोड़ा कॉस्टली है, और इसमें आपको डालना पड़ेगा जो इतना कॉस्टली नहीं है, अराउंड 1200 है। तो दोनों के ही लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ खरीदिए, और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू गाइस, बाय।